अस्सलाम वालेकुम जी। अक्सर आपकी गाड़ी में चलते हुए ब्रेक लगाए टिक टिक की आवाज़ आती है या बैक पे करते हैं तो गाड़ी में टिक टिक की आवाज़ आती है, तो आपकी गाड़ी में इसका कैलिपर वगैरह चेक करें। जैसे कि इस गाड़ी में ये गाड़ी का कैलिपर ख़राब है गाड़ी का, इसके पिन गाड़ी की लूज़ है। इसमें अक्सर चलाई में टिक टिक की आवाज़ आती है ब्रेक लगाने से। अगर आपकी गाड़ी में ऐसी आवाज़ें हैं तो उसका कैलिपर वगैरह चेक करवाएं, डिस्क गाड़ी की चेक करवाएं, तो इंशाल्लाह इसका कैलिपर वगैरह चेंज करेंगे गाड़ी का, इसकी आवाज़ इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगी। मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमें फॉलो करें। आपका दोस्त मोहम्मद अहमद, कैसरा टुगराज। अल्लाह हाफिज़।